अरे भाई पता है मैंने लिफ्ट बहुत देर से बाद मार दिया। भाई पता है लिफ्ट में ऐसा पाद मारा कि मेरा चड्डी में छेदा हो गया। भाई तुम बासी बिरयानी खिला दिया भाई, पेट खराब हो गया। अरे भाई तुम बासी बिरयानी खिला दिया, मेरा पेट खराब हो रहा है, सब देख रहा हूँ हमको लिफ्ट में। कैसा आदमी है रे भाई। अरे भाई तुमसे कट्टी भाई, हम बात नहीं करेंगे तुमसे। No, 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 no. भाई लग रहा मैंने पाद मारा ना तो मेरे पैंट में टट्टी हो गया, थोड़ा गीला गीला लग रहा है। भाई पिछवाड़ा चल रहा, खाली पाद पे पाद आ रहा भाई सुबह से। अरे हल्का पेट खराब है और कुछ नहीं। भाई अरे बिरयानी हजम नहीं हुआ, पेट खराब है। अरे ग्राउंड पे हेलो रख। अरे ग्राउंड पे अटक गया। तुम्हारा पेट अटक गया भाई। रख रे भाई, रख रे थोड़ा। सॉरी। शर्मा जी आपका पकौड़ा में क्या मिलाए थे? मेरा पेट खराब हो गया, खाली पाद आ रहा है सुबह से सुबह में। हाँ थोड़ा पेट खराब है मेरा। अरे डॉक्टर बोले थे कि टैबलेट दीजिए, थोड़ा मेरा पेट खराब है। हाँ थोड़ा हल्का पेट खराब है। हेलो। अरे हल्का तबीयत खराब है, थोड़ा पेट खराब है। बेटा तो मिला है। अरे बोले तो आप जो कल बिरयानी भेजे थे
अब चिकन का जगह मटन क्यों भेज दिए थे? पेट खराब हो गया, जानते हैं मटन से हमको एलर्जी है। अब पूरा पेट खराब हो गया मेरा एकदम। बोले आपको चिकन का, आप चिकन का जगह मटन भेज दिए, बोले तो उससे हमको एलर्जी है। मेरा पेट सुबह से हल्का हल्का नहीं हुआ है, मेरे पेट दर्द कर रहा है मेरा थोड़ा। हाँ हल्का तबीयत खराब है। अरे शर्मा जी का समोसा सही नहीं था तो पेट खराब हो गया। अरे सुबह से थोड़ा तबीयत ढीला ढीला लग रहा है, मैंने पेट थोड़ा ठीक नहीं है। अरे पेट थोड़ा ठीक नहीं है, थोड़ा लिफ्ट में है, थोड़ा बाद में बात करते। अरे थोड़ा पेट ढीला है, थोड़ा तबीयत खराब है।